ऐसी पाकिस्तानी में ऐसे उमर अकमल कुछ बोल रहा था कि धोनी मैं देखो यार सुरेश रैना गाली बक रहा मुझे ये वो करके। मैंने कहा गाली तो बकी नहीं। कहते क्या हुआ? मैंने कहा मैं उसको सिर्फ थोड़ा थ्रो मार रहा हूँ, वो थोड़ा बोला। मैंने कहा भाई क्या हुआ, खेल जरा, रन बना, चेस करने पड़ेंगे। भाई मैंने कहा और दे साले को, और दे मतलब प्रेशर बनाओ थोड़ा। गेम रीडर बहुत अच्छा है, बोलते हैं वर्ल्ड फिनिशर है, उसको पता है कि क्या होने वाला है, उसको नेक्स्ट स्टेप पता है। उसके पास 3 गेम रेडी हैं, ये प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी। वो तीनों लेके जाता है ग्राउंड पे, बैटिंग के टाइम, कीपिंग के टाइम, स्टंपिंग के टाइम, कैप्टनसी के, तीनों प्लान उसका रेडी रहता है। वो रात को प्लान करता है, सुबह फील करता है कैसा है, उसका विजुअलाइजेशन जो सब कॉन्शियस माइंड में आता है, कॉन्शियस माइंड को समझाता है। तो वो लोगों को पता नहीं है क्योंकि उसका इसीलिए वो काम है, उसको पता है ये तो मेरा ही गेम है।